जुकाम से कैंसर तक एक ही बीमारी है। जी हाँ दोस्तों, यही सच है कि जुकाम से कैंसर तक एक ही बीमारी है। दोस्तों, हम सभी को लाइफ में कभी ना कभी तो जुकाम हुआ है। याद करिए, अगर जुकाम 1-2 दिन तक चलता रहे, नाक बार बार बहे, तो नाक के नीचे का हिस्सा या ऊपर का होंठ कट सा जाता है या वहाँ पर लाल लाल दाने से हो जाते हैं। कुछ लोगों की तो आंखों में भी जलन या इरिटेशन हो जाती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि नाक से टपकने वाला पानी तेजाब है, एसिड है, टॉक्सिन है, शरीर के अंदर पड़ी हुई गंदगी है जो जाने अनजाने में गलत खाने से या पोल्यूशन से शरीर के अंदर जमा हो गई थी और शरीर का ऑटोमेटिक सिस्टम अब उसे बाहर निकालना चाहता है। दोस्तों, एक बार जुकाम होने पर लगभग आधा गिलास पानी जैसी बलगम नाक से बाहर निकलती है, लेकिन हर बार हम उसे कोई ना कोई आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक या एलोपैथिक दवा खाकर या फिर किसी घरेलू नुस्खे या टोटके से अंदर दबा देते हैं। ज़रा सोचिए, आज तक हम कितनी बार जुकाम को अंदर दबा चुके हैं? क्या आप गिनती कर सकते हैं? शायद नहीं। तो फिर यदि डे बाय डे तमाम तरह के जानलेवा रोग, कैंसर तक के रोग बढ़ रहे हैं, तो इसमें हैरानी की क्या बात है? दोस्तों, यदि जुकाम होने पर जुकाम की दवा, खांसी होने पर खांसी की दवा, बुखार होने पर बुखार की दवा, उल्टी होने पर उल्टी की दवा, दस्त होने पर दस्त की दवा ना खाई जाए तो कैंसर हो नहीं सकता।